हाय फ्रेंड्स, वेलकम माय न्यू ब्लॉग। तो बर्तमान गुंचाहागी रे आसी पहुँची मो सांग मान को धरिकी आसी बुलायापे। ये देखो पूरा नेचर तले मैंने बहुत खाल अच्छी छोट पोल छड़ा तुम फोटो उठार देखो मैंने एत भितर जी पड़ो ये रही डर लगुच देखिए देखो पूरा नेचर मस्त सीन। वर्षा भी आसो मत लगुच मेघुआ कला ये रुबी मो सांग कॉलेज कॉलेज पढ़ुला हाय फ्रेंड्स, बर्तमान आम ऊपर को जाऊँ सुंदरी मान घर ऊपर को माने एत जल्दी ऊपर को बोले तो बर्तमान आम रील करूँ माने सेठी लोकेशन अच्छी से माने रील करूँ आगे मजा मस्ती चलो। तो आपण वीडियो देखो ब्लॉग देखो मजा आसो मजा मस्ती हम चलते।